अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको मुसलसल खांसी है, तो खांसी का सही शरबत मुंतखब करना बहुत ज़रूरी है। खांसी 2 अहम इकसाम की है। एक खुशक खांसी होती है और दूसरी जो है बलगम वाली खांसी होती है। खुशक खांसी को ड्राई कफ़ कहते हैं और बलगम वाली खांसी को वेट कफ़ कहते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि खुशक खांसी के लिए आप कौन-कौन से सिरप यूज़ कर सकते हैं और बलगम वाली खांसी के लिए कौन-कौन से सिरप यूज़ होते हैं और कौन-सा ऐसा सिरप है जो दोनों तरह की खांसी के लिए हम भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी डिटेल जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर आप हमारे चैनल आर एजुकेट पर न्यू हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुँच सकें। सबसे पहले बात करते हैं कि खुशक खांसी किस तरह की होती है। खुशक खांसी में बलगम नहीं आता और ये अक्सर गले में खराश पैदा करती है और अगर आपको खुशक खांसी है तो ये सिरप जो है आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं और उसमें जो है हमारे पास है हाइड्रालीन हम इस्तेमाल कर सकते हैं और हाइड्रालीन डीएम इस्तेमाल कर सकते हैं और इसी तरह से हमारे पास जो है नेक्स्ट सिरप है एसीफाइल। ये खुशक खांसी और सर्दी के इलाज के लिए मुफीद साबित होता है और जो नेक्स्ट जो है कोस्मो सिरप है, ये ख़ास तौर पर खुशक खांसी और सर्दी के लिए बनाया गया है। ये भी इसके रिज़ल्ट्स भी अच्छे हैं, ये भी आप परचेज़ कर सकते हैं। या उसके अलावा कोफर सिरप है हमारे पास, ये खांसी में आराम देता है और साँस लेने में भी बेहतरी पैदा करता है। ये भी एक अच्छा ऑप्शन है और उसके अलावा जो है कोरेक्स डीएक्स जो है, ये भी खुशक खांसी, सर्दी और गले की ख़राश के इलाज के लिए इस्तेमाल होने वाला सबसे अच्छा जो है, ये भी सिरप है और उसके अलावा जो है पल्मोनोल जो है, ये भी खुशक खांसी के लिए एक अच्छा इंतखाब है। इसी तरह हमारे पास है एक्टिफीड डीएम जो है, ये सिरप भी जो है खांसी और नाक की बंदिश से आराम के लिए इस सिरप का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है हमारे पास है बलगम वाली खांसी। बलगम वाली खांसी में फेफड़ों से बलगम आता है और इसके लिए जो सिरप हम इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें है हमारे पास नंबर 1 पे है सिरोलाइन। ये सिरप जो है हम ये ब्रोंकोस्पाज़म को दूर करता है और बलगम निकालने में मदद देता है। अगर आपको बलगम वाली खांसी है तो ये सिरोलिन सिरप आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे जो है आपका बलगम वगैरह जो अंदर जमा है वो बाहर निकलेगा और आपको खांसी से आराम आ जाएगा। उसके अलावा दूसरा ऑप्शन जो है हमारे पास है एसीफाइल 125 जो है। इस सिरप को भी हम जो है बलगम वाली खांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी खांसी को दूर करने में मुफ़ीद साबित होता है। और इसके अलावा जो है थर्ड जो है हमारे पास जो ऐसे सिरप हैं जिनको हम खुशक खांसी और जो है बलगम वाली खांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें हमारे पास है टॉनिक सी जो सिरप है, इस सिरप को हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ये शरबत जो है खुशक और बलगम वाली दोनों तरह की खांसी के लिए इस्तेमाल होता है। इसमें हिस्टामिन होती है जो एलर्जिक रिएक्शन को ख़त्म करती है। उसके अलावा ये सिरप जो है नाक की बंदिश वगैरह अगर हो तो उसको दूर करने में मदद देता है। तो दोस्तों, इस दवाई को आप अपने डॉक्टर के मशवरे के बगैर इस्तेमाल ना करें। डॉक्टर से एक दफ़ा मशवरा कर लें, फिर इन मेडिसिन्स को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। शुक्रिया।